Good morning, students. Now, in this lecture, we have to solve our exercise number 1.4. So, let's start with question number 1. Exercise 1.4 of chapter number 1, relations and function. So, here, first question is, we are given one binary operation star and we have to check whether the given binary operation star is binary operation or not. So here, first binary operation on set of positive real number. So let's say given binary operation star on set of positive real numbers. That means z plus into z plus. Z plus cross z plus 2, z plus is given. We have to check the given binary operation. The given binary operation is A star B. That is equal to A multiplied by B. So here we have to check whether this given binary operation star is binary operation or not. Done. So what is the basic requirement for any operation to be a binary operation? So this binary operator star can be said binary operation if this A belongs to Z plus and this B belongs to Z plus, then operation, the result of operation must be belongs to Z plus. Done. So let's say A belongs to Z plus and this B belongs to Z plus. So if we multiply two positive real integers, what is Z plus? It's a set of positive integers. So if we multiply two positive integers, it will be always belong to Z plus. So here A belongs to Z plus, B belongs to Z plus, AB belongs to Z plus, and hence we can say given binary operation star, given binary operation star is, this is binary operator, this binary operator star is binary operation, this one is binary operation. Done. This is your question number 1, first part of your question number 1. Now second part, second question, we are given one binary operation. This is A माइनस बी इज देर, मैंने मल्टीप्लाई कर दिया है. चलो तो फर्स्ट पार्ट में ऐसा था, बाइनरी ऑपरेशन स्टार, बाइनरी ऑपरेशन स्टार फ्रॉम जेड प्लस टू जेड प्लस इंटू जेड प्लस टू जेड प्लस, है ना, यहां पर माइनस था. सो दिस बाइनरी ऑपरेशन स्टार इज डिफाइंड एज ए स्टार बी इक्वल टू ए माइनस बी, है ना. क्वेश्चन स्क्रीन के अंदर छोटा दिख रहा है. सो ए माइनस बी इज देर. सो दिस इज नाउ योर एक्चुअल क्वेश्चन नंबर 1. इसको एक्स्ट्रा में कंसीडर करो. सपोज ए माइनस बी इज देयर, नाउ वी हैव टू चेक दिस बाइनरी ऑपरेटर स्टार, है ना, दिस बाइनरी ऑपरेटर स्टार इज बाइनरी ऑपरेशन और नॉट. डन. सो हियर टू एलिमेंट्स आर गिवन, ए एंड बी. सो हियर फर्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज दिस ए? सो हियर ए बिलोंग्स टू जेड प्लस, दिस बी इज ऑल्सो बिलोंग्स टू जेड प्लस, सेट ऑफ पॉजिटिव इंटीजर्स. सो हियर ए माइनस बी इज देयर. So let's say A is greater than B. So if A is greater than B, है ना, A positive integer, ये भी positive integer, लेकिन A की value B से बड़ी है. So here A minus B will be always belong to Z plus. Done. So for this case, if A is greater than B, this binary operator star is binary operation. But if we consider the second case, if A is less than B, both A and B both belongs to set of positive integers, but if the value of B is greater than A, so A minus B larger number में से, sorry smaller numbers में से बड़ा number subtract करेंगे तो ये क्या आएगा, that is always less than zero. This is always less than zero, which does not belong to set of positive integers, है ना. Set of positive integers में ये negative number नहीं आएगा. Hence we can say binary operator star is not binary operation. This one is not binary operation. Clear, students? Now this is your first question. Now second question, we are given that binary operator star z plus cross z plus to z. Question number 2, binary operator star is given from set of positive real number, ना, binary operator star on set of positive integer is given, which is defined as A star B
ए स्टार बी है ना, इफ ए स्टार बी इज देयर व्हाट इज द ऑपरेशन, द ऑपरेशन इज, चलो ए बी, ए बी था ना, तो ये आ गया, ये आपका पार्ट नंबर, क्वेश्चन नंबर टू. नाउ थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन इज अगेन बाइनरी ऑपरेटर स्टार ऑन आर, सेट आर इज गिवन, सो दिस वन इज आर क्रॉस आर टू आर, सो बाइनरी ऑपरेशन स्टार इज गिवन विच इज डिफाइंड एज ए बी स्क्वेर, ए बी स्क्वेर. नाउ वी हैव टू चेक विदर दिस बाइनरी ऑपरेशन इज, विदर दिस बाइनरी ऑपरेटर स्टार इज बाइनरी ऑपरेशन और नॉट. सो हियर ए इज बिलोंग्स टू आर, b belongs to r, both are set of, both a and b belongs to set of positive, set of real numbers. So if we consider b square, b square will be also a real number. If we multiply any real number with b square, will also a real number. So a belongs to r, b belongs to r, implies a b belongs to r, and hence we can say this binary operator star is binary operation. This one is binary operation. This one is binary operation. Done. So this is your question number one. This one is two, and this one is three. है ना? इधर उधर थोड़ा हो रहा है. भावनाओं को समझो. Now third one. Third हो गया. Fourth one. Fourth question is a binary operator star is given on z plus. Binary operator star on z plus. इसका मतलब क्या हुआ? बाइनरी ऑपरेटर स्टार इज डिफाइंड ऑन जेड प्लस क्रॉस जेड प्लस टू जेड प्लस, दिस इज बाइनरी ऑपरेटर स्टार डिफाइंड एस, है ना, इट इज डिफाइंड एस ए स्टार बी. वॉट इज ए स्टार बी? ए स्टार बी इज नथिंग बट द मोड ऑफ ए माइनस बी. सो वेदर इट इज बाइनरी ऑपरेशन और नॉट, इसको कैसे चेक करेंगे? देखो, सो हियर अवर ए बिलोंग्स टू, अवर ए बिलोंग्स टू सेट ऑफ पॉजिटिव इंटीजर्स, और b is also belongs to set of positive integers. So if we consider subtraction of this both the positive integers, है ना, subtraction of both the positive integers and its modulus, so modulus will always give us set of positive integers. So यहाँ पर आप आंसर लिखेंगे, hence this is binary operation. But if we consider b is equal to a, if a and b both are equal and both are set of positive integers, then what happen? It will be like this, mod of a minus a. And this is equal to zero, and this zero does not belong to set of positive integers. Done. Hence, we can say this binary operator star is not. And a binary operator star is not a binary operation. This one is not a binary operation. Clear, students? So this is your question number four. Now, fifth question. Fifth question is. A binary operation on z plus is given. Binary operation star on set of positive integers is given. Done, which is defined as a star b equal to a. देखो इसका क्या मतलब हुआ? So here two numbers are multiplied, and as a operation of these two numbers, we are getting first number as a. So here if we check, suppose if a belongs to z plus and b belongs to z plus, and if we multiply, and if we perform this operation, it will give us a. So what is a? A belongs to z plus. A और b के बीच में कोई बाइनरी ऑपरेशन हो रहा है और उसका आउटपुट a आ रहा है. A हमारा क्या है? सेट ऑफ पॉजिटिव इंटीजर्स, है ना. देयरफॉर वी कैन से और बाइनरी ऑपरेटर स्टार इज बाइनरी ऑपरेशन. दिस वन इज बाइनरी ऑपरेशन. डन. सो दिस इज योर क्वेश्चन नंबर वन, इन विच वी हैव टू चेक विदर द गिवन बाइनरी ऑपरेटर is binary operation or not. Now question number two. Here we have to check commutativity and associativity of binary operation. So here first question is binary operation star is given on set of integers z cross z to z, and binary operation is a star b equal to a minus b. First we have to check whether it is commutative or not, then we have to check associativity of this operation. So what is the requirement for the commutative operation? So here for commutativity we have to prove a star b equal to b star a. So here we are given a star b,
ए स्टार बी इज नथिंग बट दी, ए स्टार बी का मतलब क्या हुआ, फर्स्ट एलिमेंट है उसमें से सेकंड एलिमेंट को सब्ट्रैक्ट करना है, तो इट्स ए माइनस बी। नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ बी स्टार ए, इसके बेस पर बी स्टार ए का मीनिंग निकाले तो क्या होगा, बी स्टार ए का मतलब बी फर्स्ट एलिमेंट में से सेकंड एलिमेंट सब्ट्रैक्ट करना है, बी माइनस है। सो हियर इफ यू कंपेयर दिस बोथ द रिजल्ट वी कैन से ए स्टार बी इज नॉट इक्वल टू बी बी स्टार ए, हेंस बाइनरी ऑपरेशन स्टार इज नॉट कॉम्यूटेटिव, दिस इज नॉट कॉम्यूटेटिव। डन, देन यू हैव टू चेक एसोसिएटिविटी। नाउ फॉर एसोसिएटिविटी व्हाट यू हैव टू प्रूव, वी हैव टू प्रूव ए स्टार बी स्टार सी इज इक्वल टू ए स्टार बी स्टार सी। सो हियर इन फर्स्ट केस देयर इज अ एसोसिएशन बिटवीन टू एलिमेंट्स ए एंड बी, एंड फॉर द सेकंड केस द एसोसिएशन इज बिटवीन बी एंड सी। सो फर्स्ट वी विल ट्राई टू चेक दिस रिजल्ट। सो नाउ व्हाट इज ए स्टार बी, हमने इसको पहले लिखते हैं, चलो ए स्टार बी स्टार सी। सो व्हाट इज ए स्टार बी, ए स्टार बी मतलब फर्स्ट एलिमेंट में से सेकंड एलिमेंट को सब्ट्रैक्ट करना है, तो ए स्टार बी मतलब ए माइनस बी। नाउ इट्स बाइनरी ऑपरेशन विथ सी, इसका मतलब क्या हुआ, फर्स्ट एलिमेंट में से सेकंड एलिमेंट को सब्ट्रैक्ट करना है, इट्स ए माइनस बी माइनस सी, दिस इज द लेफ्ट हैंड साइड। नाउ व्हाट अबाउट दिस राइट हैंड साइड, सो हियर वी आर गिवन ए स्टार बी स्टार सी। सो हियर फर्स्ट एसोसिएशन ऑफ बी एंड सी, सो बी स्टार मी मतलब है ना ए स्टार बी स्टार मी का मतलब पहले एलिमेंट में से बी दूसरा एलिमेंट जो है उसको सब्ट्रैक्ट करना है, सो बी स्टार सी, सो बी माइनस सी, अगेन ए स्टार इनटू बी माइनस सी, फर्स्ट में से सेकंड को सब्ट्रैक्ट करना है, इट्स ए माइनस सेकंड एलिमेंट इज बी माइनस सी, ब्रैकेट ओपन करेंगे तो ये होगा ए माइनस बी प्लस सी, और ये आ गया ए माइनस बी माइनस सी विच आर नॉट इक्वल, एंड हेंस और बाइनरी ऑपरेशन स्टार इज नॉट एसोसिएटिव, दिस वन इज नॉट एसोसिएटिव। क्लियर, दिस इज हाउ वी कैन चेक कॉम्यूटेटिविटी एंड एसोसिएटिविटी ऑफ बाइनरी ऑपरेशन। नाउ क्वेश्चन टू का सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट, सो हियर गिवन क्वेश्चन इज अ बाइनरी ऑपरेशन स्टार इज गिवन ऑन सेट ऑफ रेशनल नंबर ऑन सेट ऑफ क्यू, सो दिस वन इज बाइनरी ऑपरेशन स्टार ऑन क्यू, दैट मीन्स क्यू क्रॉस क्यू टू क्यू, विच इज डिफाइन एज ए स्टार बी, ए स्टार बी मतलब फर्स्ट एंड सेकंड एलिमेंट का मल्टीप्लीकेशन और प्लस वन करना है। डन, दिस इज गिवन, सो हियर वी हैव टू चेक विदर दिस बाइनरी ऑपरेशन इज कॉम्यूटेटिव और नॉट एंड एसोसिएटिव और नॉट, इसको कैसे करेंगे देखो। सो हियर ए स्टार बी इज गिवन, सो ए स्टार बी इज नथिंग बट द ए बी प्लस वन, से रिजल्ट वन। नाउ वी हैव टू चेक बी स्टार ए, सो व्हाट इज बी स्टार ए, फर्स्ट एलिमेंट का सेकंड एलिमेंट के साथ मल्टीप्लीकेशन प्लस वन, तो इसका मल्टीप्लीकेशन प्लस वन, दोनों को कंपेयर कराओ तो ए बी कंसिडर करो या फिर बी ए कंसिडर करो, दोनों रिजल्ट सेम है, देयरफॉर वी कैन से ए स्टार बी इक्वल टू बी स्टार ए, एंड हेंस बाइनरी ऑपरेशन स्टार ऑन सेट ऑफ रेशनल नंबर्स क्यू इज अ कॉम्यूटेटिव, इट्स अ कॉम्यूटेटिव। डन, नाउ यू हैव टू चेक एसोसिएटिविटी ऑफ दिस ऑपरेशन, एसोसिएटिविटी चेक करें। सो नाउ व्हाट इज द रिक्वायरमेंट फॉर एसोसिएटिविटी, इट्स अ ए स्टार बी स्टार सी मस्ट बी इक्वल टू ए स्टार बी स्टार सी। सो नाउ व्हाट इज दिस ए स्टार बी इनटू सी स्टार सी, ए स्टार बी मतलब इट्स अ ए बी प्लस वन स्टार सी है ना, ए स्टार बी मतलब ए बी का मल्टीप्लीकेशन प्लस वन करना है, अभी इन दोनों का स्टार ऑपरेशन, ये दोनों का मल्टीप्लीकेशन ए बी प्लस वन इंटू सी प्लस वन करना है, सो दिस इज इक्वल टू ए बी सी प्लस वन। डन, नाउ व्हाट अबाउट दिस राइट हैंड साइड, सो हियर फर्स्ट विल परफॉर्म दिस बी स्टार ए, सो ए स्टार व्हाट इज बी स्टार सी, बी और सी का मल्टीप्लीकेशन प्लस वन करना है। नाउ व्हाट अबाउट दिस ए स्टार बी सी प्लस वन,
दोनों का मल्टीप्लीकेशन प्लस वन करना है. सो और सिंप्लीफिकेशन इज ए बी सी प्लस ए प्लस वन. नाउ चेक इट, दिस वन इज ए बी सी प्लस सी प्लस वन, दिस इज ए बी सी प्लस ए प्लस वन, हेंस बोथ आर नॉट इक्वल एंड देयरफॉर वी कैन से बाइनरी ऑपरेशन स्टार इज नॉट, दिस वन इज नॉट एसोसिएटिव. क्लियर है स्टूडेंट्स? वेरी सिंपल क्वेश्चंस आर देयर. डन. थर्ड क्वेश्चन. सो हियर बाइनरी ऑपरेशन स्टार ऑन क्यू इज गिवन. सो बाइनरी ऑपरेशन स्टार फ्रॉम क्यू क्रॉस क्यू टू क्यू एंड बाइनरी ऑपरेशन इज डिफाइंड एज ए स्टार बी इक्वल टू मल्टीप्लीकेशन ऑफ टू नंबर डिवाइड बाई टू. डन. सो हियर वी हैव टू चेक कॉम्यूटेटिव एंड एसोसिएटिविटी ऑफ दिस ऑपरेशन. सो हियर ए स्टार बी का मतलब क्या हुआ है ना, फिर से लिखते हैं. ए स्टार बी का मतलब दोनों एलिमेंट का मल्टीप्लीकेशन डिवाइड बाई टू करना है. सो हियर वॉट इज द मीनिंग ऑफ दिस बी स्टार है, फर्स्ट सेकेंड एलिमेंट का मल्टीप्लीकेशन डिवाइड बाई टू. गौर से देखो दोनों इक्वल है. सो हियर ए स्टार बी इक्वल टू बी स्टार है एंड हेंस बाइनरी ऑपरेशन स्टार इज कॉम्यूटेटिव. डन. अभी एसोसिएटिविटी चेक करनी है. सो फॉर एसोसिएटिविटी वी रिक्वायर ए स्टार बी स्टार सी दैट मस्ट बी इक्वल टू ए स्टार बी स्टार सी है ना. ये वाला पार्ट कंसिडर करो लेफ्ट हैंड साइड. ए स्टार बी का मतलब फर्स्ट एलिमेंट सेकेंड एलिमेंट का मल्टीप्लीकेशन डिवाइड बाई टू, उसका स्टार ऑपरेशन सी के साथ. नाउ अगेन इसका स्टार ऑपरेशन सी के साथ, तो फर्स्ट एंड सेकेंड एलिमेंट का मल्टीप्लीकेशन ए बी बाई टू इंटू सी, ए बी सी डिवाइड बाई टू होल डिवाइड बाई टू, तो नीचे टू आएगा. सो दिस इज इक्वल टू ए बी सी बाई फोर, ए बी सी बाई फोर. ना वॉट अबाउट दिस लेफ्ट हैंड साइड, ये पार्ट चेक करें. सो दिस विल बी इक्वल टू ए स्टार बी स्टार सी का मतलब बी सी बाई टू. अब ये दोनों का मल्टीप्लीकेशन ए बी सी बाई टू होल डिवाइड बाई टू, सो दिस इज इक्वल टू ए बी सी बाई फोर. ओहो दोनों इक्वल आ गए एंड देयरफॉर वी कैन से बाइनरी ऑपरेशन स्टार इज एसोसिएटिव. बाइनरी ऑपरेशन स्टार इज एसोसिएटिव. Done. This is your third question. Now, next question, fourth question. So, students, here in fourth questions, we are given that binary operation on, z plus is given. So, binary operation star on z plus. So, star from z plus cross z plus to z plus. ना इसको कैसे read करते हैं? Binary operation on set of all positive integers. Which is defined as a star b मतलब इसका क्या होगा, 2 raise to ab हो जाएगा है ना, 2 का पावर ab हो जाएगा. इसको चेक करना है कि कॉम्यूटेटिव है कि नहीं है, एसोसिएटिव है कि नहीं है. चलो सो नाउ व्हाट इज a star b जो ऊपर लिखा है उसको फिर से लिखते हैं, 2 raise to ab ये हो गया है ना. क्या करता है ऑपरेशन, ये दोनों को मल्टीप्लाई करके उसको 2 का पावर बना देता है. सो हियर व्हाट इज बी स्टार ए दोनों को मल्टीप्लाई करके 2 का पावर बना देगा. तो देखो 2 का पावर ए बी करो या फिर 2 का पावर बी ए करो सेम आएगा एंड देयरफॉर वी कैन से ए स्टार बी इक्वल टू बी स्टार ए, हेंस बाइनरी ऑपरेटर स्टार इज कॉम्यूटेटिव. दिस वन इज कॉम्यूटेटिव. डन. ये कॉम्यूटेटिव का हो गया. चलो अभी करते हैं एसोसिएटिविटी का चेकिंग. एसोसिएटिव के लिए चाहिए ए स्टार बी स्टार सी मस्ट बी इक्वल टू ए स्टार बी स्टार सी, ये होना चाहिए है ना. सो हियर ए स्टार बी स्टार सी करे तो क्या होगा, बी स्टार सी को बी एंड सी को मल्टीप्लाई करेगा और उसको 2 का पावर बना देगा. तो 2 का पावर बना दिया. ए स्टार 2 इंटू ए स्टार इंटू टू रेस टू बी सी को क्या करेगा, दोनों का मल्टीप्लीकेशन करेगा और उसको 2 का पावर बना देगा. ये 2 का पावर आएगा ए मल्टीप्लाई बाई टू
रेस टू बी सी है ना, ए रेस टू टू इन टू टू का पावर बी सी ऐसे आएगा। और हियर यहां पर बात करें तो ए स्टार बी क्या करेगा, तो ए बी को मल्टीप्लाई करेगा, उसको टू बी का पावर बना दे, टू का पावर करेगा स्टार सी। यहां पर क्या होगा, ये दोनों का मल्टीप्लीकेशन होगा और उसको टू का पावर बनेगा, तो टू का पावर हो गया सी इन टू टू रेस टू ए बी। तो दोनों को चेक करो, दोनों डिफरेंट आ रहे हैं, हेंस बाइनरी ऑपरेशन स्टार इज नॉट असोसिएटिव। क्लियर, दिस इज योर क्वेश्चन नंबर 4। नाउ क्वेश्चन नंबर 5, हियर वी आर गिवन वन बाइनरी ऑपरेटर स्टार बिलोंग्स टू और आर माइनस वन। तो क्या हम ऐसे लिख दे, लेट से सेट ए इक्वल टू आर माइनस माइनस वन। सो हियर बाइनरी ऑपरेटर स्टार इज गिवन ऑन ए, सो इट्स अ ए क्रॉस ए टू ए। डिफाइन कैसे किया है, सो हियर ए स्टार बी इज नथिंग बट दी सेकेंड एलिमेंट लेना है, उसको डिवाइड करना है फर्स्ट एलिमेंट प्लस वन से, है ना, ये ऑपरेशन दिया हुआ है। सो नाउ वी हैव टू चेक कॉम्यूटेटिविटी एंड असोसिएटिविटी ऑफ दिस ऑपरेशन। सो हियर फर्स्ट वी रिक्वायर ए स्टार बी विच इज ऑलरेडी गिवन, है ना, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है। ए स्टार बी का मतलब क्या हुआ, तो पहले न्यूमरेटर में आपको सेकंड एलिमेंट लिखना है और उसको डिवाइड करना है फर्स्ट एलिमेंट प्लस वन से। तो बी स्टार ए क्या होगा, इसकी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग, तो सेकंड एलिमेंट को डिवाइड करना है फर्स्ट एलिमेंट प्लस वन से। तो चेक करो दोनों इक्वल आ रहे हैं, सो हियर ए स्टार बी इज नॉट इक्वल टू बी स्टार ही, है ना, इक्वल नहीं आ रहे। सो देयरफॉर वी कैन से बाइनरी ऑपरेटर स्टार इज नॉट, दिस वन इज नॉट कॉम्यूटेटिव, दिस वन इज नॉट कॉम्यूटेटिव। नाउ चेक असोसिएटिविटी, असोसिएटिविटी के लिए क्या करेंगे, इसको चेक करेंगे ए स्टार बी स्टार सी मस्ट बी इक्वल टू ए स्टार बी स्टार सी के लिए, है ना, यहीं पर ही कर देते हैं। तो ए स्टार बी का मतलब क्या हुआ, सेकंड एलिमेंट उसको डिवाइड करना है ए प्लस वन से, और ये हो गया स्टार सी। अभी इन दोनों के बीच में फिर से बाइनरी ऑपरेशन, तो क्या होगा, सेकंड एलिमेंट सी उसको डिवाइड करना है फर्स्ट एलिमेंट प्लस वन से, इट्स बी अपॉन ए प्लस वन प्लस वन। सिंप्लीफिकेशन करना चाहेंगे तो कर देते हैं, चलो दिस इज इक्वल टू सी इन टू ए प्लस वन अपॉन बी प्लस ए प्लस वन आएगा। राइट हैंड साइड पर चेक करें तो क्या होगा भला, तो इट्स ए स्टार है ना बी स्टार सी, तो सेकंड एलिमेंट को डिवाइड करना है फर्स्ट एलिमेंट प्लस वन से। यहां पर अगेन ये दोनों के बीच में बाइनरी ऑपरेशन, सेकंड एलिमेंट जो है हमारा सी अपॉन बी प्लस वन उसको डिवाइड करना है फर्स्ट एलिमेंट प्लस वन से, तो ये तो आ गया सी अपॉन बी प्लस वन ए प्लस वन। जरा देखो तो इक्वल आ रहे हैं ना बिना, दे आर नॉट इक्वल, हेंस दिस वन इज नॉट एसोसिएटिव, दिस वन इज नॉट एसोसिएटिव ऑपरेशन। डन, सो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 5। 5 के आगे कुछ है, 5 के आगे कुछ नहीं है। डन, सो नाउ विल ट्राई टू सॉल्व क्वेश्चन नंबर 3, लेकिन उसके पहले आप पॉज करो, इसको नोट डाउन करो। सो नाउ हियर वी आर गिवन क्वेश्चन नंबर 3, अ बाइनरी ऑपरेशन, अ बाइनरी ऑपरेशन है ना, ऐसा सिंबल है ये, इसको हम रीड करेंगे वेज, बाइनरी ऑपरेशन वेज ऑन द सेट, लेट से सेट ए इक्वल टू, इसको एक नाम देते हैं सेट विच इज डिफाइंड ऑन सेट 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, अ बाइनरी ऑपरेशन वेज इज डिफाइंड ऑन सेट ए, जिसको कैसे लिखेंगे, बाइनरी ऑपरेशन ऑन, बाइनरी ऑपरेशन वेज ऑन सेट ए, इट्स ए क्रॉस ए टू सेट ए, वेयर सेट ए इज इक्वल टू 1 2 3 4 5, है ना, इसको हमने अज्यूम किया है, ये कहीं पर दिखा लिखा हुआ नहीं है। विच इज डिफाइंड एज, व्हाट इज वेज ऑपरेशन, सो इफ ए वेज बी इज देयर इट विल गिव अस मिनिमम ऑफ टू, मिनिमम ऑफ टू एलिमेंट्स ए एंड बी, ए एंड बी दो एलिमेंट है उसके बीच में जो मिनिमम होगा उसका आंसर देगा। सो राइट द ऑपरेशन टेबल, ऑपरेशन टेबल ऑफ ऑपरेशन वेज,
है ना। क्वेश्चन में पूछा है राइट द ऑपरेशन टेबल, ऑपरेशन टेबल ऑफ बाइनरी ऑपरेशन विच, इसका ऑपरेशन टेबल लिखना है। इसका ऑपरेशन टेबल कैसे लिखेंगे? सो हियर टू सेट्स आर गिवन, बाइनरी ऑपरेशन विच इज डिफाइंड ऑन सेट ए, सो ए क्रॉस ए इज देयर, तो उसके लिए ऑपरेशन टेबल बनाएंगे। सो नाउ इन दिस ऑपरेशन टेबल हियर वी आर राइटिंग सेट ए, एलिमेंट्स ऑफ सेट ए आर 1 2 3 4 5, है ना। सो हियर वी राइट बाइनरी ऑपरेशन विच, दिस इज 1 2 3 4 एंड 5, उतने में आ गया। चलो और यहां पर 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, है ना, इसके बेस पर टेबल बनेगा। तो पूरा टेबल करो, है ना, यहां से लेके इतना ही आएगा, इसको निकालो। देखो कैसे करना है। सो हियर ऑपरेशन वेज बिटवीन टू एलिमेंट इज गिवन, सो सपोज दिस इज वेज ऑन टू एलिमेंट, दिस आर द एलिमेंट्स ऑफ स्मॉल ए, है ना, और ये रहे हमारे एलिमेंट्स ऑफ बी, सेकंड एलिमेंट, है ना। दो एलिमेंट होते हैं, ए को यहाँ पर लिखेंगे कॉलम में, सेकंड एलिमेंट बी को यहाँ पर रो में लिखेंगे। नाउ ऑपरेशन वेज ऑन 1 एंड 1, तो 1 एंड 1 में से मिनिमम क्या है 1, 1 एंड 2 में से मिनिमम क्या है 1, 1 एंड 3 में से मिनिमम 1 1 1, ऐसा आएगा। 2 एंड 1 में से मिनिमम 1 1 1 1, ये दोनों में से मिनिमम 2, यहाँ से 2, यहाँ पर 2, 5 और 2 में मिनिमम 2, डन। 2 एंड 3 में मिनिमम 2, 3 एंड 3 में मिनिमम 3, 4 एंड 3 में 3, 5 एंड 3 में 3, डन। 2 एंड 4 में मिनिमम 2, और 3 एंड 4 में मिनिमम 3, 4 एंड 4 में 4, 5 एंड 4 में 4, 2 एंड 1 में मिनिमम, सॉरी 2 एंड 5 में मिनिमम 2, 3 एंड 5 में 3, 4 एंड 5 में 4, 5 एंड 5 में 5। तो दिस इज आवर बाइनरी ऑपरेशन टेबल फॉर ऑपरेशन वेज, डन। उसके बाद वी हैव टू फाइंड, इसमें कुछ नहीं फाइंड करना है, चलो बस ये हो गया आपका आंसर। नाउ क्वेश्चन नंबर 4, क्वेश्चन नंबर 4 इज गिवन। So in this question number 4, binary operation table is given on set A. So set A equal to 1, 2, 3, 4 and 5. This is given. Given by following multiplication table. So binary operation star is given on table. So again one table is given. Table ko draw karenge. Hana? This table is given in your question. This is the part of question. So this is given, binary operation operator star is given. So this is star, which is defined on 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, done. So here table is 1 1 1, ये सारे 1 से fill up किए हुए, 1, ये सारे भी 1 से fill up किए हुए। इसके बाद यहाँ पर 2 है, 2 1 2 1, यहाँ पर 1 1 1 3 1 1, यहाँ पर 1 2 1 2 1 4 1 1 4 1, here 1 1 1 1 and 5 5 is given. So this is your binary operation. So here we have to compute, है ना, calculate करना है, क्या क्या calculate करना है, देखो first we have to calculate फर्स्ट पार्ट ऑफ द क्वेश्चन, टोटल 3 पार्ट है। फर्स्ट कंप्यूट 2 star 3 star 4, 2 star 3, है ना, 2 star 3 star 4। तो देखो 2 star 3, फर्स्ट एलिमेंट कहाँ से आएगा, यहाँ से, है ना, ये ए से आएगा, यहाँ पर बी आएगा। तो 2 star 3, ये 2 और ये 3, 2 star 3 का आंसर क्या आ रहा है, 1, तो दिस इज 1 1, उसका स्टार ऑपरेशन 4 के साथ, तो 1 का स्टार ऑपरेशन 4 के साथ, तो ये 1 का स्टार ऑपरेशन 4 के साथ क्या आ रहा है, 1, सो दिस इज 1। सो दिस इज हाउ वी कैन सॉल्व दिस क्वेश्चन, सेकंड पार्ट ऑफ दिस क्वेश्चन। सेकंड पार्ट वी हैव टू कैलकुलेट, वी हैव टू चेक विदर इट इज कॉम्यूटेटिव और नॉट, विदर इट इज
कॉम्यूटेटिव और नॉट। सो कॉम्यूटेटिविटी चेक करनी है। सो व्हाट इज कॉम्यूटेटिविटी? ए स्टार वन स्टार वन इक्वल टू वन स्टार वन, टू स्टार वन इक्वल टू टू स्टार वन, है ना। टू स्टार वन करो तो वन आ रहा है, और वन स्टार टू करो तो भी वन आ रहा है, वन स्टार थ्री करो तो वन आ रहा है, थ्री स्टार वन करो तो भी वन आ रहा है, फोर स्टार वन करो तो वन, वन स्टार फोर करो तो वन, है ना। तो सारे पेयर के लिए जो ऑपरेशन होता है ए स्टार बी दैट इज इक्वल टू बी स्टार ए हो रहा है, एंड हेंस इट इज कॉम्यूटेटिव। दिस वन इज कॉम्यूटेटिव। आपको सारी ऑर्डर पेयर चेक करनी है ना, सारी चेक करके आपको लिखना है कि इट इज कॉम्यूटेटिव। और थर्ड पार्ट, थर्ड पार्ट में क्या करना है देखो, थर्ड पार्ट वी हैव टू कॉम्प्यूट कॉम्प्यूट टू स्टार थ्री, टू स्टार थ्री स्टार फोर स्टार फाइव, है ना। ये कैलकुलेट करो, चलो टू स्टार थ्री तो ये टू आ गया, स्टार थ्री तो टू स्टार थ्री इज वन, ये वन, इसका स्टार ऑपरेशन फोर स्टार फाइव से, सो फोर स्टार फाइव ये आ गया वन। तो व्हाट इज वन स्टार वन? वन स्टार वन इज वन। सो दिस इज योर सॉल्यूशन ऑफ क्वेश्चन नंबर फोर।